Hello everyone. Now we will continue from where we have left in the previous video. So starting with geometry now. These are the type of angles that you should remember. So starting with acute angles. Acute angles क्या होता है जिसका angle होता है less than 90 degree. जी वाला जो angle है this is less than 90 degree. Less than 90. Right angle तो पता ही होगा this is equal to 90 degree. An obtuse angle is more than 90. This is not important. Reflex angles क्या होता है? Let me take an example. ये अगर 60 degree है, तो उसके पीछे वाला जो part है, that is called reflex angle, which is equal to 300 degree. And reflex angle का value हमेशा 180 degree and 360 degree के बीच में होता है. So अगर let's say question में पूछा, find the reflex angle of 150 degree. 150 डिग्री तो उसको 360 से माइनस करो जो आंसर आएगा दैट विल बी द रिफ्लेक्स एंगल 210 डिग्री. एडजेसेंट एंगल्स इंपॉर्टेंट नहीं है. कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स एंड सप्लीमेंट्री एंगल्स. कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स में द सम ऑफ द एंगल्स इज इक्वल टू 90 डिग्री. एंगल 1 प्लस एंगल 2 इज इक्वल टू 90 डिग्री. दिस इज कॉम्प्लीमेंट्री. And supplementary में sum is 180 degree. This makes a basically a straight line. And vertically angles आगे देखेंगे क्या होता है. Moving on, these are some important properties of angles. यहाँ पे angle 1 is equal to angle 5. This is called corresponding angles. And angle 1 is equal to angle 7 भी होता है. This is called alternate exterior angles. And angle 1 is equal to angle 3 भी होगा. This is called vertically opposite angle. Vertically opposite angle. मैं बस angle 1 के respect में सब दिखा रहा हूँ. तो angle 1 equal to what are the datas? I will write it down. Angle 1 equal to angle 3. This is vertically opposite angle. Angle 1 is equal to angle 5. This is corresponding angle. Naam yaad karne ki zarurat nahi hai, just remember ki kaun sa angle kahan pe equal hota hai. Angle 1 is equal to angle 7. This is alternate exterior angle. And angle 1 is equal to angle 3 ke respect mein likha to. Angle 3 equal to angle 5. Angle 1 equal to angle 3, so angle 3 will be equal to angle 5. This is alternate interior angles. And similarly उसके रेस्पेक्ट में 4 का भी निकाला. 4 इक्वल टू 2 होगा, 4 इक्वल टू 6 होगा, 4 इक्वल टू 7, 4 इक्वल टू 8 होगा. सो यू कैन फाइंड इट आउट. सो दीज आर अ कपल ऑफ प्रॉपर्टीज विद रेस्पेक्ट टू एंगल्स. मूविंग ऑन, दिस आर सम इम्पॉर्टेंट फॉर्मूला फॉर अ रेगुलर पॉलीगॉन. रेगुलर पॉलीगॉन क्या होता है? ऑल साइड्स आर इक्वल and all angles are equal. For example, अगर मैं hexagon लेता हूँ, make it properly. So this is a regular hexagon. Thoda bahut gadbad ho gaya. Never mind. So the length of all the sides are equal. And the angles are also equal. So this is called regular polygon. Polygon matlab closed figure. This means closed figure. So the sum of the interior angles, matlab ye sare jo interior angles hai, uska sum is equal to 180 into n minus 2. N is the number of sides. Remember these formulas.
नंबर ऑफ साइड्स एंड सम ऑफ द एक्सटीरियर एंगल इज ऑलवेज 360 डिग्री। इसी में अगर दिखा दूं मैं एक्सटीरियर एंगल क्या होता है, दिस इज एक्सटीरियर एंगल, अभी इसका ये एक्सटीरियर एंगल है, दिस इज द एक्सटीरियर, सो दिस सम ऑफ दिस एक्स वाई, लेट मी टेक इट एज ए बी सी, ए बी सी डी ई एफ, सो ये सारे एक्सटीरियर एंगल्स का सम 360 होता है इन ऑल टाइप ऑफ पॉलीगॉन, जरूरी नहीं है कि हेक्सागन में होता है, इन एनी टाइप ऑफ पॉलीगॉन इट इज ऑलवेज 360 डिग्री। एंड व्हेन वी हैव टू फाइंड द एंगल ऑफ एंड दिस ईच एंगल का वैल्यू, इंटीरियर एंगल का वैल्यू, देन दैट फॉर्मूला विल बिकम 180 माइनस 180 इंटू एन माइनस टू, दिस इज द सम डिवाइडेड बाई टोटल नंबर ऑफ साइड्स। एंड सिमिलरली फॉर ईच एक्सटीरियर एंगल, ईच एक्सटीरियर एंगल का फॉर्मूला विल बी 360 बाई एन, दिस इज 360 टोटल डिवाइडेड बाई द नंबर ऑफ साइड्स, इसको बस डिवाइड बाय एन करना है। एंड इन ऑर्डर टू फाइंड द नंबर ऑफ डायगनल्स वी हैव दिस फॉर्मूला एन इंटू एन माइनस थ्री बाई टू, डायरेक्ट फॉर्मूला, एंड दिस इज वैल्यू फॉर ऑनली रेगुलर पॉलीगॉन, दिस इज इंपॉर्टेंट थिंग, रेगुलर पॉलीगॉन, एन इज द नंबर ऑफ साइड्स। सो मूविंग ऑन टू ट्राइंगल्स नाउ, दिस आर द फॉर्मूला ऑफ ट्राइंगल, एरिया ऑफ ट्राइंगल्स, ये ट्राइंगल है, दिस इज द बेस एंड दिस इज द हाइट, एंड यू नो हाफ बेस इंटू हाइट होता है एरिया ऑफ ट्राइंगल। देयर इज अनदर फॉर्मूला इन विच द लेंथ ऑफ द साइड्स आर गिवन, ए बी सी, सो फॉर दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन वी कैन फाइंड द एरिया बाय यूजिंग हेरॉन्स फॉर्मूला, दिस इज हेरॉन्स फॉर्मूला। सो हेरॉन्स फॉर्मूला निकालने के लिए पहले सेमी पेरीमीटर निकालना पड़ता है, एस इज इक्वल टू ए प्लस बी प्लस सी बाई टू, एंड द एरिया विल बी अंडर रूट ऑफ एस इंटू एस माइनस ए इंटू एस माइनस बी इंटू एस माइनस सी, यू हैव टू फाइंड दिस वैल्यू, एस इज द सेमी पेरीमीटर एंड एस माइनस ए करेंगे एस माइनस बी एस माइनस सी, इनका प्रोडक्ट निकाल के रूट निकालना है, दिस इज कॉल्ड हेरॉन्स फॉर्मूला। All right, so there is one more formula for finding the area of the triangle. See, if there is this triangle and we know the length of two sides and the included angle. Included angle kya hota hai? Do side ke beech wala angle. If we know this value, then the area of the triangle will be half a into b into sine theta. Ye bahut important formula hai. And there is another formula for equilateral triangle. This is root 3 by 4 a square. There are three types of triangle: equilateral, isosceles, and scalene. Equilateral mein kya hota hai? All sides are equal, all angles are equal. Isosceles mein only two sides are equal. Is equal to this, and subsequently this angle will be equal, and scalene mein equal kuch nahi hota, all are distinct sides. Moving on with the triangles only, these are couple of new things. You know this formula, when there is a right angle triangle, so ye Pythagoras theorem hai, c is equal to a square plus b square. Ab isi ko leke hum log acute angle triangle bhi nikalte hain. Acute angle kya hota hai? Less than 90 degree wala, and obtuse angle matlab one angle is more than 90 degree. So for this, c square is less than equal to a square plus b square, and over here c square is greater than a square plus b square. Ye condition yaad rakhna. And how to remember? Acute mein this is the largest side, c is the largest side, c square is less than, acute ka c hai yahan pe, obtuse mein c nahi hai, isme c hai, to c ko main aise likhunga, this is smaller, स्मॉल इन इनइक्वालिटी, या फिर ये भी ऐसा भी याद कर सकते हो तुम, अक्यूट मतलब छोटा, सो दिस इज स्मॉलर देन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, ऑब्वियस मतलब बिगर देन 90 डिग्री, विच मीन्स सी स्क्वायर इज मोर देन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, बस याद रखना तुम्हें, कैसे भी याद रखो। मूविंग ऑन,
Now this is important thing, median and all these terminologies. So what is median? When we make a triangle, अगर मैं ये ट्राइंगल को दो पार्ट में डिवाइड करता हूँ, ये वाला साइड को, दिस इज इक्वल टू दिस साइड, सो ए बी सी इज अ ट्राइंगल एंड आई हैव डिवाइडेड ईच लेंथ इनटू टू इक्वल पार्ट्स डी ई एफ, सो बी डी इक्वल टू डी सी, सी ई इक्वल टू ए ई, ए एफ इक्वल टू बी एफ. सो इन दिस केस this AD, BE, and CF becomes the median, and the point of intersection of this median is called centroid. याद रखना कौन से में कौन सा होता है, क्योंकि बहुत सारे चार total terms हैं, तो याद रखना किस में क्या term आना चाहिए. Median के साथ centroid बनता है. When we join the medians, we get the centroid. And there are a couple of things in this centroid. पहले तो Apollonius theorem देखते हैं. To find the length of this median, fine. This is A, B, C, D, E, F. तो Apollonius theorem क्या बोलता है? अगर मेरे को ए डी का निकालना है लेंथ, तो पहले ए डी के एडजेसेंट साइड देख लो, विच इज इक्वल टू ए बी स्क्वायर प्लस ए सी स्क्वायर इज इक्वल टू ट्वाइस ऑफ एक साइड का लेंथ विच इज बी डी. ए डी किसको हाफ करता है? बी सी को हाफ करता है, तो आधा पार्ट ले लो बी डी प्लस ये ए डी का स्क्वायर. तो हमको बस ए डी के रेस्पेक्ट में निकालना है, ए डी के एडजेसेंट साइड्स एंड ए डी किसको काटता है वो वाला पार्ट लेना. And if you have to find the length of this part, a question mein diya rahega sare length ka value, then only you can find this, apply this formula. If you have to find the length of this BF, to uske liye pehle BF ke adjacent sides kya kya? Ye dono adjacent side hai BF ka. So let's write it down. AB square plus BC square, ये side हो गया, into twice of. Twice of किसका twice लेंगे? पहले तो BF का लेंगे, BF square. And BF किसको काट रहा है आधे में? AC को काट रहा है, तो AF लेंगे, AF square. And if we have to find the length of this CE square, तो उसके लिए पहले CE के adjacent side लेंगे, which is AC. AC square plus BC square is equal to twice of CE square plus AE square. You can take any of this, AE लो या BE लो, दोनों तो सेम ही लगता है. So this is called Apollonius theorem. काफी important theorem है. You will be given the length of this sides and you have to find the length of the median. Now there is some more properties with respect to the median and centroid. So this is the centroid. The centroid divide the median in the ratio of 2:1. So ye two parts hai, ye one part hoga. सिमिलरली यहाँ पे टू पार्ट है, वन पार्ट, यहाँ पे टू पार्ट वन पार्ट. फ्रॉम हियर यू कैन सी दिस इज 3.5 टू दिस इज 1.76. दिस इज ट्वाइस ऑफ दिस पार्ट. 1.76 का डबल करोगे तो 3.52 आता है. सो सेंट्रोइड डिवाइड्स the median in the ratio of, direct question पूछ सकता है कि ये median दे दिया and ये centroid दिया, we have to find AG का length, तो that is 2:1, तो 2/3 निकाल लो AD का, direct question आ सकता है ऐसा. So in the ratio of 2:1, and there is one more thing, यहाँ पे जब मैंने median
बनाया सब ज्वाइन करके, वी गेट सिक्स इंडिविजुअल ट्राइंगल्स. सो द लेंथ एरिया ऑफ दिस ईच ट्राइंगल इज इक्वल. अगर ये ए है तो दिस विल बी ए ए ए, ऑल दीज एरियाज आर इक्वल एंड टोटल एरिया ऑफ द ट्राइंगल विल बी सिक्स ए. एंड दिस एरिया इज इक्वल टू दिस एरिया इज इक्वल टू दिस एरिया, जो बचा ब्लू पार्ट है. तो ये एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी हो गया मीडियन का. एंड देयर इज वन मोर फॉर्मूला, ये मे बी क्वेश्चन में नहीं आएगा बट स्टिल देखना है तो देख लो. द सम ऑफ द स्क्वायर ऑफ द साइड विच इज ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर प्लस ए सी स्क्वायर डिवाइडेड बाय द सम ऑफ द मीडियंस विच इज ए डी स्क्वायर प्लस बी ई स्क्वायर प्लस सी एफ स्क्वायर आर इन द रेशियो ऑफ 4:3. सो ओनली दीज थिंग्स आर देयर इन मीडियन. एंड नाउ मूविंग ऑन टू द ऑल्टीट्यूड पार्ट. ऑल्टीट्यूड क्या होता है, कोई भी वर्टेक्स मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉप किया. ये वाला वर्टेक्स मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉप किया, यहां से भी परपेंडिकुलर ड्रॉप किया, दिस इज परपेंडिकुलर. सो द मिडल पॉइंट विल कॉल ऑर्थो सेंटर. ये ऑर्थो सेंटर बोलते इसको. एंड देयर इज ओनली वन फॉर्मूला फॉर दिस, एंगल ए प्लस एंगल बी ओ सी इज इक्वल टू 180 degree. या फिर लेट मी मेक लिटिल विजिबल, एंगल बी प्लस एंगल बी ओ सी इज इक्वल टू 180. या फिर एंगल सी प्लस एंगल दिस पार्ट ए ओ बी इज इक्वल टू 180 degree. तो कोई भी साइड से देख लेना. एंड वन मोर थिंग, दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ऑफ दिस ऑल्टीट्यूड. अगर कोई राइट एंगल ट्राइंगल है एंड इसका ऑल्टीट्यूड पूछा, सो दैट विल बी दिस पॉइंट. फॉर एग्जाम्पल मैं कोऑर्डिनेट दे दिया इसका 0,0, दिस इज 0,4, दिस इज 3,0. सो दिस इज अ राइट एंगल ट्राइंगल. ये 3 है, ये 4 है, ये 3, 4, 5 का पाइथागोरस ट्रिपलेट बनता है. सो दिस इज अ राइट एंगल ट्राइंगल एंड वी हैव टू फाइंड द कोऑर्डिनेट ऑफ द ऑर्थो सेंटर. सो दिस विल बी द ऑर्थो सेंटर ऑरिजिन. जो राइट एंगल का पार्ट है वो ऑर्थो सेंटर बनेगा. क्यों बनेगा, अगर इस पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉप किया तो यहाँ पे आता है, यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉप किया तो यहाँ पे ही आता है. सो दिस विल बी द मीटिंग पॉइंट, द राइट एंगल पार्ट. सो दिस इज अ इम्पॉर्टेंट थिंग. डायरेक्ट क्वेश्चन इसमें से बन सकता है आया तो. मूविंग ऑन टू द सर्कम सेंटर एंड इन सेंटर्स. अभी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर देखते हैं. परपेंडिकुलर बाइसेक्टर एज द वर्ड सजेस्ट बाइसेक्टर विच मीन्स दो पार्ट में डिवाइड करता है. किसको डिवाइड करता है, लेंथ को डिवाइड करता है, बाइसेक्ट किया. एंड जो जिस जिस पॉइंट पर बाइसेक्ट हो रहा है वहां पर परपेंडिकुलर खींचो वहां से. दिस इज कॉल्ड परपेंडिकुलर बाइसेक्टर. इट इज नॉट नेसेसरी दैट दिस लाइन शुड मीट द अदर वर्टेक्स, कहीं पर भी जाके मीट कर सकता है, मैंडेटरी नहीं है कोई. So this is called perpendicular bisector. And when we make a circle out of this point, we get a circumradius, circumcircle, जो कि सारे vertex को join करता है. So this is the radius. And यहाँ पे formula है कुछ है, direct formula से. ये वाला formula हम लोग वैसे अभी आगे देखेंगे circle में. But anyway, angle APC, if we join this thing APC, this is twice of ABC. अगर ये theta है तो ये 2 theta हो जाएगा. Similarly, अगर ये C है तो यहाँ पे 2C बन जाएगा. And one more important thing. Now this is the important formula of area of triangle. Area of triangle ABC is equal to ABC upon 4R. ABC क्या होता है, small ABC. A के opposite वाला side small A होता है, B के opposite वाला side small B, C के opposite वाला side small C. Length of this side. So ABC upon 4R. R is what? Capital R is
the circumradius. This is an important formula. And there's one more thing with respect to the right angle triangle. Again, ki agar ye right angle triangle hai, and we have to find the circumradius or circumcircle length. तो इसका जो मिड पॉइंट होगा ये हाइपोटेनस का मिड पॉइंट दैट विल बिकम द सेंटर ऑफ द सर्कल एंड दिस इज द डायमीटर हाइपोटेनस. तो हाइपोटेनस का आधा जो होगा दैट विल बिकम द रेडियस. हाइपोटेनस ऑफ द राइट एंगल ट्रायंगल विल बिकम द डायमीटर ऑफ द सर्कल ऑफ द सर्कम सर्कल. तो ये भी आर लेंथ हो गया. एंड लेट्स से अगर मेरे को कुछ क्वेश्चन दिया गया सेम लेता हूँ मैं 0.3 एंड 4.0 दिस आर द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द थ्री वर्टिसेस एंड मेरे को इसका कोऑर्डिनेट पूछा किसका सेंटर ऑफ दिस सर्कल सर्कम सर्कल. तो डायरेक्टली मैं इसका मिड पॉइंट निकाल लूंगा विद द मिड पॉइंट थियरम सेक्शन फार्मूला जो कि आगे पढ़ेंगे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में. दिस इज 0+4/2 x एक्सिस विल बी 0+4/2 एंड y एक्सिस विल बी 0+3/2. सो बेसिकली दिस पॉइंट इज 2.3/2. तो ये मेरा सेंटर ऑफ द सर्कम सर्कल हो गया. एंड अगर इफ यू हैव टू फाइंड द रेडियस ऑफ दिस सर्कम सर्कल देन दैट विल बी द हाफ ऑफ द हाइपोटेनियस. डायरेक्ट फॉर्मूला बनता है एंड इज देयर एनीथिंग. ओके फाइन दिस इज इनफ. एंड लेट्स से एक और चीज देखा था मैं. दिस इज नॉट रिलेटेड टू एनी ऑफ दिस. दिस इज अ ट्राइंगल. लेट मी टेक 5, 12, 13 लेता हूँ इस बार 5, 12, 13 एंड आई एम ड्रॉपिंग अ परपेंडिकुलर ओवर हियर एंड वी हैव टू फाइंड दिस वैल्यू ए बी सी डी. वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ बी डी. कैसे निकालेंगे? वी विल इक्वेट द एरिया. ये ट्राइंगल का एरिया इक्वेट करेंगे. कैसे करेंगे? हाफ इंटू ए बी इंटू बी सी हाफ बेस इंटू हाइट. अगर मैं इसको बेस लेता हूँ अभी ए सी को बेस लेता हूँ तो हाइट विल बी वॉट बी डी. तो मेरे को बी डी का ही लेंथ चाहिए ना. बाकी सबका वैल्यू पता है. ए बी का पता है, बी सी का पता है, ए सी का पता है. नाउ वी कैन गेट द लेंथ ऑफ दिस बी डी. तो ऐसे भी इक्वेटिंग द एरिया वी कैन गेट द लेंथ ऑफ दिस ऑल्टीट्यूड. ऑलराइट, सो मूविंग ऑन टू द एंगल बाइसेक्टर. एंगल बाइसेक्टर से हमें इन रेडियस मिलता है. इन रेडियस मतलब जो सर्कल के अंदर किसी भी पॉलीगॉन के अंदर जो सर्कल बनता है दैट इज कॉल्ड इन सर्कल एंड उसका रेडियस को बोलेंगे इन रेडियस. एंड देयर इज अ फॉर्मूला फॉर दिस थिंग ए बी सी डी ई एफ लेता हूँ मैं. ए बी ए बी अपॉन ए सी. ए का इन रेडियस ए को मैंने बाइसेक्ट कर रहा हूँ मैं अभी ए वाले एंगल को. सो ए बी अपॉन ए सी विल इज इक्वल टू बी डी अपॉन डी सी. ए बी के साइड में बी डी है, ए सी के साइड में डी सी है. तो ऐसे याद कर सकते हो. अगर मैं दूसरा कोई लेता हूँ दिस वॉज ए बी सी एंड डी ई एफ. नाउ लेट मी टेक एफ बी बी वाला पार्ट लेता हूँ. तो B के adjacent side will be AB upon this side AB and this is BC is equal to AB के इस side में क्या है AE है and this side is CE. And let me take now C वाला part. C का दो adjacent side will be AC upon BC. AC के इस side मेरा क्या आता है AF आता है and BC के इस side आता है BF. So this is the formula for this angle bisector, one of the formula of this angle bisector. And now there is another formula for the area of triangle. Area is equal to small r into s. R kya in radius and s is the semi perimeter of the triangle. And now there is an interesting thing. यहाँ पे हमने ट्राइंगल देखा. लेट मी टेक एन हेक्सागन एंड इसके अंदर इन सर्कल बना दिया मैंने. तो उसमें भी ये फॉर्मूला एप्लीकेबल है. एरिया इज इक्वल टू आर इंटू एस. यहाँ पे एरिया ऑफ दिस हेक्सागन हो गया
रेडियस तो इन रेडियस हो गया, एंड सेमी पेरिमीटर विल बी ए बी सी डी ई एफ, मतलब ए प्लस बी प्लस सी टोटल एफ तक डिवाइडेड बाई टू। दिस फॉर्मूला इज एप्लीकेबल फॉर एनी पॉलीगॉन, रेक्टेंगल में भी ले लो, सर्कल में भी ले लो, रेक्टेंगल में ले लो या फिर रोम्बस में ले लो, एनी वेयर। दिस एरिया इज इक्वल टू आर इन टू एस, स्मॉल आर इन टू एस इज एप्लीकेबल एवरीवेयर, सो रिमेंबर दिस थिंग। दिस इज द एंड ऑफ द ट्राइंगल आई गेस। या नाउ मूविंग ऑन टू द क्वाड्रिलेटरल, एरिया ऑफ एनी क्वाड्रिलेटरल इज हाफ इन टू, सॉरी हाफ नहीं होगा, डी वन मीन्स डायगनल वन इंटू डायगनल टू इंटू साइन अल्फा, कोई भी एंगल ले लो बीच का। सो प्रोडक्ट ऑफ द डायगनल इंटू साइन ऑफ एनी इंक्लूडेड एंगल, एक ये फॉर्मूला हो गया। दूसरा देयर इज अनदर फॉर्मूला फॉर एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल, दिस इज बेसिकली द एरिया ऑफ ए ट्राइंगल ओनली। ये वाला पार्ट लेता हूँ मैं, ग्रीन वाले पार्ट का एरिया क्या हुआ, हाफ इंटू दिस इज डी, ये वाला नीचे वाला बेस इज डी एंड हाइट इज डी एच वन, दिस इज एरिया ऑफ दिस ग्रीन वाला ट्राइंगल, एंड एरिया ऑफ द ब्लू वाला ट्राइंगल इज हाफ इंटू अगेन डी स्मॉल डी एंड एच टू, अभी हाफ डी कॉमन है बाहर निकाल लो, हाफ इंटू डी इंटू एच वन प्लस एच टू, यही फॉर्मूला है। सो दिस इज द एरिया ऑफ द क्वाड्रिलेटरल। नाउ मूविंग ऑन टू द पैरेललोग्राम्स, पैरेललोग्राम्स में ऑपोजिट साइड्स विल बी इक्वल, दिस लेंथ इज इक्वल टू दिस लेंथ एंड ऑपोजिट एंगल्स आर ऑल्सो इक्वल, अल्फा एंड वन मोर थिंग, द डायगनल्स बाइसेक्ट ईच अदर, दिस लेंथ इज इक्वल टू दिस लेंथ, दिस लेंथ इज इक्वल टू दिस लेंथ, एंड वन मोर थिंग, ए बी सी डी सम ऑफ द स्क्वायर ऑफ द डायगनल्स ए सी स्क्वायर प्लस बी डी स्क्वायर इज इक्वल टू सम ऑफ द स्क्वायर ऑफ ऑल द साइड्स, दिस वन ऑफ द प्रॉपर्टी। एरिया तो डायरेक्ट निकाल लोगे, ए इंटू बी इंटू साइन ऑफ दिस इंक्लूडेड एंगल, प्रोडक्ट ऑफ द एडजेसेंट साइड इंटू साइन ऑफ द इंक्लूडेड एंगल, एंड पेरीमीटर तो निकाल सकते हो, ये ए है ये बी है, ए प्लस बी प्लस ए प्लस बी विच इज इक्वल टू ट्वाइस ऑफ ए प्लस बी। सो दिस इज पैरेललोग्राम्स, पैरेललोग्राम्स में भी बहुत सारे टाइप्स है, रेक्टेंगल, स्क्वायर, रोम्बस, सो लेट्स डू वन बाय वन। रेक्टेंगल जिसमें ऑपोजिट लेंथ आर सेम एंड एंगल्स आर 90 डिग्री, यहाँ पे डायगनल्स इक्वल होते हैं, डायगनल्स आर ऑफ इक्वल लेंथ एंड दे बाइसेक्ट ईच अदर, बाकी सब तो पता ही होगा, एरिया इक्वल टू लेंथ इनटू ब्रेथ होता है and perimeter is equal to twice of L plus B. And there is a special type of rectangle which is called square. इसमें सारे length same होते हैं. And the only important thing over here is the diagonals meet at perpendicular 90 degree. यहाँ पे 90 degree पे meet नहीं होता, यहाँ पे होता है. बाकी सारे properties same है. फॉर्मूला में जहाँ पे एल एंड बी दिया होता है इसमें दोनों को सेम ले लो, एल एल ले लो एंड यू विल गेट द फॉर्मूला ऑफ स्क्वायर्स, एंड रेस्ट ऑफ द थिंग्स आर सेम ओवर हियर। नाउ मूविंग ऑन टू द रोम्बस, रोम्बस का एरिया विल बी, दिस इज डायगनल वन को डी वन लेता हूँ, डायगनल टू को डी टू लेता हूँ, सो हाफ इंटू डी वन प्लस डी टू, डी वन इंटू डी टू, सॉरी, दिस इज द एरिया ऑफ द रोम्बस। And one more thing, the rhombus, the diagonals of the rhombus meet at 90 degree. तो तुम्हें अगर ये rhombus का length पता होगा, half of this diagonal and half of this triangle, then you can find the area of this triangle, half into base into height. This is d1 into d2.
हाफ इंटू डी वन इंटू डी टू इंटू फोर टाइम्स कर दो बिकॉज ये सारे लेंथ सेम होते हैं. एंड रोम्बस में सारे लेंथ सेम होता है साइड्स के एंड डायगनल्स आर नॉट ऑफ इक्वल लेंथ. यहाँ पे इक्वल लेंथ नहीं हो रहा डायगनल्स. दिस इज इंपॉर्टेंट थिंग एंड देयर इज नथिंग मच इन इट. नाउ मूविंग ऑन टू द ट्रेपेजियम. ट्रेपेजियम में बस एक ही फॉर्मूला आएगा एरिया का, ए बी सी डी. सो एरिया विल बी व्हाट, हाफ इंटू सम ऑफ द पैरेलल साइड्स. ए बी एंड डी सी आर द पैरेलल साइड्स. ए बी प्लस डी सी इंटू हाइट ऑफ दिस ट्रेपेजियम. कभी कभी ऐसे भी ट्रेपेजियम आता तुम्हें, तो इन दिस केस हाइट विल बी दिस दिस थिंग. ए बी सी डी लिखता हूं. सो द एरिया विल बी व्हाट, हाफ ऑफ ए बी प्लस डी सी इंटू ए डी. दिस इज द हाइट. एंड देयर इज अ टर्म कॉल्ड आइसोसेलेस ट्रेपेजियम. इन दिस केस द नॉन पैरेलल साइड्स आर ऑफ इक्वल लेंथ. सीमैट में इसके ऊपर कुछ नहीं पूछेंगे, बस इतना ही डायरेक्टली फॉर्मूला पूछेंगे. तो moving on to the regular hexagon, now there are a couple of things in it. थोड़ा सा जाने दो. द टर्म रेगुलर इज इंपॉर्टेंट ओवर हियर, विच मीन्स ऑल द लेंथ ऑफ द साइड्स आर सेम. जब मैं ये सब ज्वाइन करूंगा वी विल गेट इक्विलैटरल ट्रायंगल्स. ये ए है सारे लेंथ, तो ये भी ए ए बनेंगे. सो दिस विल बी द इक्विलैटरल ट्रायंगल. हमें बस अगर बस एक लेंथ पता है रेगुलर हेक्सागन का, देन वी कैन फाइंड द एरिया ऑफ द एंटायर हेक्सागन, विच इज इक्वल टू रूट थ्री बाई फोर इंटू एक साइड एक ट्राइंगल का एरिया निकालते हैं, रूट थ्री बाई फोर इंटू ए स्क्वायर इंटू वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स. सिक्स टाइम्स करेंगे. फ्रॉम हियर आई विल गेट थ्री एंड टू. दिस इज इक्वल टू रूट थ्री बाई टू ए स्क्वायर. सेम फॉर्मूला. एंड अगर डायगनल का लेंथ पूछा ए डी का, दिस इज डायरेक्टली आई कैन सी ए प्लस ए टू ए. एंड देयर इज वन इम्पॉर्टेंट थिंग ओवर हियर, डायरेक्ट फॉर्मूला बनाते हैं. इफ दे वांट द लेंथ ऑफ दिस ए ई, इसका लेंथ पूछा है, तो हाउ टू फाइंड इट. ये मेरा परपेंडिकुलर है. दिस टोटल एंगल वाज 120 डिग्री, इसका आधा विल बी 60 डिग्री. फ्रॉम हियर आई कैन सी, ये वाले पार्ट को देखते हम लोग बस. दिस इज अ राइट एंगल ट्रायंगल विद 60 डिग्री ओवर हियर. ये वाला पार्ट ए है. वी हैव टू फाइंड दिस लेंथ. ये वाला लेंथ बाइसेक्ट होगा, इक्वल होगा मतलब. सो अगर मेरे को एक लेंथ का पता चल गया, so then I can double it and find the entire AE value. And I can use trigonometry over here. Sine 60 करेंगे तो root 3 by 2. Sine 60 will be equal to perpendicular by hypotenuse. This is perpendicular P upon H. Hypotenuse, sine 60 का value is root 3 by 2. Perpendicular we have to find. Hypotenuse is H. So perpendicular comes out as root 3 by 2 into A. This is root 3 by 2 into A. इसका डबल करूंगा तो वी विल गेट द वैल्यू ऑफ ए विच इज इक्वल टू रूट थ्री.
सिमिलरली अगर मेरे को या इसका पूछा तो दिस विल बी रूट थ्री है, इसका पूछा तो रूट थ्री है, इसका पूछा तो भी रूट थ्री है. सो फ्रॉम हियर आई गेट व्हाट? अगर मेरे को एग्जैक्टली ऑपोजिट वर्टेक्स के साथ ज्वाइन करके डायगनल का लाइन पूछा तो दैट विल बी टू ए, एंड ऐसे वाले में पूछा तो दैट विल बी रूट थ्री है. ये डाई फॉर्मूला याद कर लो, अदरवाइज यू हैव टू फाइंड इट आउट. याद करोगे तो जल्दी होगा क्वेश्चंस. मूविंग ऑन नाउ सर्कल्स. सर्कल्स में काफ़ी क्वेश्चंस है जो कि मैंने देखा खुद एग्जाम में आते हैं. जस्ट रिमेंबर दिस थिंग, एरिया ऑफ द सर्कल इज पाई आर स्क्वायर. हाफ होगा सेमी सर्कल, सेमी सर्कल का आधा होगा क्वाड्रेंट. रिंग मतलब पाई आर स्क्वायर माइनस पाई आर स्क्वायर. बार्क एक्सटीरियर रेडियस एंड इंटीरियर रेडियस. पाई कॉमन है, आर स्क्वायर माइनस आर स्क्वायर. ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, दिस इज आर माइनस आर, आर प्लस स्मॉल आर. वही फॉर्मूला दिया. सेक्टर एंड सेगमेंट इंपॉर्टेंट आता है यहाँ पे टॉपिक. सेक्टर का एरिया विल बी व्हाट? दिस इज थीटा. सो एरिया विल बी थीटा बाई 360 इंटू पाई आर स्क्वायर. जब थीटा 360 होता तो एरिया ऑफ द सर्कल विल बिकम्स पाई आर स्क्वायर. एंड पेरीमीटर ऑफ द सेक्टर, दिस इज सेक्टर. पेरीमीटर ऑफ दिस सेक्टर विल बी, विच मीन्स द लेंथ ऑफ दिस आर्क, दिस इज इक्वल टू थीटा बाई 360. पेरीमीटर ऑफ द सेक्टर नहीं, लेंथ ऑफ द आर्क है. पेरीमीटर दूसरा होता है चीज. लेंथ ऑफ द आर्क थीटा बाई 360 इंटू 2 पाई आर, ये वाला है आर्क का लेंथ. एंड अगर पेरीमीटर ऑफ सेक्टर पूछा दिस विल बी थीटा बाई 360 इंटू 2 पाई आर प्लस ये रेडियस भी तो ऐड करना है आर एन आर विच इज इक्वल टू 2 आर. सो दिस इज द पेरीमीटर ऑफ द सेक्टर. ऑल राइट. एंड नाउ सेगमेंट. सेगमेंट क्या होता है? बेसिकली कॉर्ड होता है. ये वाले सेगमेंट, दिस इज कॉल्ड सेगमेंट. माइनर सेगमेंट ये ऊपर वाले पार्ट को मेजर सेगमेंट बोलते हैं. तो हमको कैसे निकालना है? पहले तो ये सेक्टर का एरिया निकाल लो माइनस ये ट्राइंगल का एरिया. सो दैट्स हाउ यू कैन फाइंड इट आउट. वही किया ये लोग ने. सेक्टर का एरिया क्या हुआ? ये थीटा, थीटा बाई 360 इंटू पाई आर स्क्वायर माइनस हाफ, दिस इज आर, दिस इज आर, एडजेसेंट साइड एंड इंक्लूडेड एंगल, हाफ इंटू आर स्क्वायर इंटू साइन थीटा. सो दिस इज द एरिया ऑफ द सेगमेंट. मूविंग ऑन टू द प्रॉपर्टीज ऑफ सर्कल. यहाँ पे 2018 में क्वेश्चन आया था स्लॉट टू आई गेस. बाद में देखते, पहले प्रॉपर्टीज कुछ पढ़ लेते. अच्छा सर्कल बना. सो दिस इज अ सर्कल एंड दिस वन इज अ कॉर्ड ए बी. तो ये कॉर्ड से मैं कहीं पे भी कोई भी लेंथ, कोई भी पॉइंट को ज्वाइन करूंगा ना सर्कल पे, एनी पॉइंट. सो दिस एंगल विल बिकम इक्वल थीटा थीटा थीटा. इधर भी ज्वाइन करूंगा तो भी थीटा बनेगा. सो दिस इज वन ऑफ द प्रॉपर्टी ऑफ सर्कल. ये वाला हो गया. इस पॉइंट को लेकर इधर थीटा बनाया, इधर भी थीटा बनाया. नाउ इसी चीज में एक और प्रॉपर्टी है. This is the center and I'm making this ये थीटा and center के respect में फिर क्या बनेगा? ये टू थीटा बनेगा. इधर भी थीटा, इधर भी थीटा. एंड यही चीज हमने वहां पर देखा था सर्कम सेंटर में.
ये थीटा बनता है तो यहाँ पे टू थीटा बनता है बिकॉज दिस इज अ ट्राइंगल एंड दिस इज अ सर्कम रेडियस. ओवर हियर ये वाला फॉर्मूला. तो यहाँ पे टू थीटा बना तो ये वाला प्रॉपर्टी भी हो गया. नाउ देयर इज अनदर प्रॉपर्टी विद रिस्पेक्ट टू द डायमीटर. अगर ये डायमीटर है ए बी एंड वी आर सबटेंडिंग एनी साइड तो ये वाला पॉइंट है 90 डिग्री. ये वाला एंगल विल भी 90 डिग्री. एनी वे दिस विल भी 90 डिग्री. तो यही तीनों प्रॉपर्टी को लेके एक क्वेश्चन बना था 2018 स्लॉट टू में ऑफ सी मैट. लेट मी राइट दैट क्वेश्चन एंड डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था. देयर इज अ सर्कल. क्वेश्चन क्या था, एक कॉर्ड दिया दिस इज अ डायमीटर एक्स वाई ले तो डायमीटर हाँ यही क्वेश्चन था. लेट मी मेक इट प्रॉपरली. This is the center of the circle, diameter of the circle. Exactly यही क्वेश्चन था, बस वैल्यू में भी थोड़ा बहुत अलग हो सकता है. They gave this value, which was equal to 50, 35, I guess. This was 35, and they asked this value. ये वाले एंगल का वैल्यू पूछा था. तो कैसे करना है इसको? Yeah, this was the question. यहाँ पे मैंने फालतू में ये बनाया. This was the question. They have given this angle, and they wanted this angle. कैसे करना है? This is the diameter. तो बस एक काम करना है, इसमें ये join करना है. Nothing more than that. जब मैं ज्वाइन करूंगा तो ये डायमीटर हो गया एंड डायमीटर से कोई भी साइड में 90 डिग्री बनता है. एक मिनट यहाँ पे थोड़ा सा गलती हुआ डायग्राम बनाने में. मेरा क्वेश्चन ये नहीं था. या आई गॉट इट. ये क्वेश्चन था, वी हैव टू फाइंड दिस वैल्यू थीटा एंड दे गिव दिस वैल्यू. दिस इज 35 डिग्री. सो फ्रॉम हियर आई कैन मेक अ लाइन एंड ये वाला 90 डिग्री होगा. 90 डिग्री 35 डिग्री विच इज इक्वल टू 125. 90 प्लस 35 125. तो ये वाला पार्ट क्या होगा? 180 minus 125. This is 555. ये 55 होगा. इस कॉर्ड के रेस्पेक्ट में ये 55 बनता है तो इसी कॉर्ड के रेस्पेक्ट में यहाँ पे भी 55 बनेगा. तो ये तीनों चीज मिला के एक क्वेश्चन बना था. सो दिस इज अ डायरेक्टली फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आता है सीमेंट में. सो यू शुड रिमेंबर दिस प्रॉपर्टीज. ऑलराइट, वी हैव डन दिस थ्री थिंग्स एंड ये 2018 स्लॉट टू में था. You can go to that paper. And ये tangent है, tangent perpendicular होता है, आगे देखेंगे. And there is a property of cyclic quadrilateral. Circle के अंदर जो quadrilateral बनता है उसको cyclic quadrilateral बोलते हैं. So the sum of the opposite angle is equal to 180 degree.
A plus B equal to 180 degree, C plus D equal to 180 degree. And this some more properties. ये हो गया, ये सेंटर है सर्कल का, सर्कल के सेंटर से मैं अगर कोई परपेंडिकुलर ड्रॉप करता कोई भी कॉर्ड में, देन दिस विल बाइसेक्ट द कॉर्ड. दिस इज डन. ये वाला आगे देखेंगे हम लोग, ये दो प्रॉपर्टीज आगे देखेंगे, दिस इज नॉट इम्पॉर्टेंट. हाँ, नाउ द मेजर प्रॉपर्टी, ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम. ये मेरा टेंजेंट आ रहा है, कोई भी कॉर्ड सेगमेंट एंड टेंजेंट के बीच में जो एंगल बनता है, लेट मी टेक इट एज थीटा, तो ये दोनों चीज को लेके बना ये थीटा, तो इसके ऑपोजिट वाला जो एंगल है दैट विल बिकम थीटा. ये वाले चीज के ऑपोजिट वाले में जो है ये दिस विल बिकम थीटा. सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे अल्फा बनाता हूँ, तो ये वाले पॉइंट के जो ऑपोजिट वाला एंगल है दैट विल बिकम अल्फा. ऐसा याद रखना, ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम होता है इसको. इसमें इन दोनों को मिला के बनता है, तो इसके ऑपोजिट वाला जो वर्टेक्स है वहाँ पे थीटा बनाएगा. एंड दिस वन ऑफ द इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी जिससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछते हैं इवन इन कैट. एंड ये सब तो डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है. This is A, B, C, D, I, X. So, AX into XB is equal to DX into CX. Direct formula-based questions. They will ask the value of any of this length. And there is another direct formula-based question. This is... Let me. This is a tangent and this is a segment. Segment मतलब जो circle को cut करता है. Tangent मतलब जो touch करता है. कट एंड टच. कट मतलब सेगमेंट बनाता है, टच करता है मतलब टेंजेंट बनाता है. सो दिस इज एक्स ए बी सी. सो सी बी, सी से बी इंटू सी से ए इज इक्वल टू सी से एक्स इंटू सी से एक्स विच इज बेसिकली सी एक्स स्क्वायर. सो सी बी इंटू सी ए. सो दिस a direct formula. So all the properties of circle are done. Moving on to cyclic quadrilateral. Aage tangent hai. Okay, fine. So cyclic quadrilateral mein area of the cyclic quadrilateral will be ye Brahmagupta formula. This is S minus A, S minus B into S minus C into S minus D. A, B, C, D are the sides of the quadrilateral. And S is the semi-perimeter. So, ये डायरेक्ट फॉर्मूला बनता है. And over here again another formula of cyclic quadrilateral. ये पढ़ने की जरूरत नहीं, नीचे वाला, ये वाला देखते हो ऊपर वाला. Product of the diagonal AC into BD is equal to product of the opposite sides AD into BC plus अभी ये वाला साइड ए बी इंटू डी सी. तो ये डायरेक्ट फॉर्मूला. मूविंग ऑन टू द टेंजेंट्स, वी हैव सीन दिस थिंग. कोई भी टेंजेंट को अगर मैं सेंटर से ज्वाइन करूंगा दैट विल बी परपेंडिकुलर. एंड कोई भी एक्सटर्नल पॉइंट से वी आर इफ वी मेक अ टेंजेंट देन द लेंथ ऑफ दिस टेंजेंट इज इक्वल दिस लेंथ इज इक्वल टू दिस लेंथ. एंड ये तो परपेंडिकुलर बनाता है. तो अगर कोई भी लेंथ पूछा तो वी कैन अप्लाई पाइथागोरस थ्योरम ओवर हियर. एंड देयर इज वन मोर थिंग,
इन दिस एक्सटर्नल क्वाड्रिलेटरल, कोई भी सर्कल के बाहर जो क्वाड्रिलेटरल बनता है दैट विल बी अ एक्सटर्नल क्वाड्रिलेटरल. इन दिस केस सम ऑफ दिस ऑपोजिट साइड ए बी प्लस डी सी इज इक्वल टू ए डी प्लस सी बी. ये वाला फॉर्मूला हमें इससे आता है. लेट मी शो यू दिस फॉर्मूला हाउ वी गेट दिस थिंग. A, B, C, D, P, Q, R, S. AP equal to AS. External points से हमारा tangent का length same होता है. Similarly, BB, CC, and DD. So if I add this thing opposite side AB, A plus B and C plus D, यहाँ पे भी A plus D बनता है, यहाँ पे B plus C बनता है. So from here we can prove the sum of the opposite sides are equal. AP plus CD is equal to DA plus BC. This is the proof of this theorem. Moving on to mensuration now. ये सारे फॉर्मूलास याद कर लेना. एंड देयर विल बी सम क्वेश्चंस लाइक अ स्फीयर इज मेल्टेड एंड रीकास्टेड इनटू अ सिलेंडर. इन दैट केस यू हैव टू इक्वेट द वॉल्यूम्स. लाइक मैंने स्फीयर को मेल्ट किया ना, तो उसका वॉल्यूम इज 4/3 पाई आर क्यूब. एंड वी आर मेकिंग इट नाउ इन अ सिलेंडर विच इज इक्वल टू पाई आर स्क्वायर एच. इनमें से कोई एक पैरामीटर का वैल्यू पूछेंगे. वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ दिस एच और आर और एनीथिंग. So you should remember this formula. There is one important thing over here, hemisphere wala. Ye cheez mostly logo ko pata nahi hota, so remember this. And what is L over here, slant height? Kafi logo ko doubt hota hai L kya hota hai. So this is my cone. Cone ke niche exactly mera ye height banega cone ka. This is height, this is R. This is called slant height, and its formula will be under root of h square plus r square. Pythagoras theorem. This is 90 degrees. Pi r l ऐसे निकलता है. And there is nothing much in it. बस चीजें वॉल्यूम को इक्वेट करते रहना. अगर रीकास्टिंग वाला क्वेश्चन आता है एंड पेंटिंग वाला क्वेश्चन आता है तो एरिया इंटू कॉस्ट पर स्क्वायर यूनिट. एरिया भी डिपेंड करता है कौन सा पूछा है, कर्व सरफेस निकालना है कि टोटल पूछना है. और टोटल सरफेस एरिया, कर्व सरफेस एरिया बेसिकली क्या होता है, इफ दिस इज अ सिलेंडर तो ये जो पार्ट है ना बाहर वाला, दिस इज कॉल्ड कर्व सरफेस एरिया, क्योंकि ये कर्व पार्ट है. एंड दिस इज कॉल्ड बेस एरिया, ऊपर वाला सर्कुलर पार्ट दैट इज कॉल्ड बेस एरिया. एंड जो कर्व्ड पार्ट है दैट इज कॉल्ड कर्व सरफेस एरिया. एंड एरिया ऑफ दैट कर्व सरफेस एरिया इज 2 पाई आर एच. एंड ऊपर वाला टोटल सरफेस एरिया में पाई आर स्क्वायर, 2 पाई आर स्क्वायर ऐड होता है, पाई आर स्क्वायर एंड पाई आर स्क्वायर. सो द टोटल सरफेस एरिया ऑफ सिलेंडर इज 2 पाई आर इंटू एच प्लस आर. 2 पाई आर कॉमन लिया इसमें से. सो यू शुड रिमेंबर दिस फॉर्मूले, ऑल दिस थिंग्स. Now trigonometry, you have to remember at least sine theta. बाकी सब तो निकल जाएगा. Sine theta याद कर लो, 0, 30, 45, 60 या 90. Cos theta is exactly opposite of it. 0 यहाँ पे आ गया, 1/2 यहाँ पे आ गया, half यहाँ पे, 1/√2 यहाँ पे, √3/2 यहाँ पे. जो sine theta उसको उल्टा करके cos theta लिख दो. 0 90 में आएगा, 30 60 में आएगा, 45 60 30 90 0. And when you write this
sin theta and cos theta, you can write tan theta also, because sin theta by tan theta, cos theta is equal to tan theta. इसको डिवाइड करो, 0 by 1 is 0, 1 by 2 and divided by root 3 by 2, 2 2 कटेगा 1 by root 3, 1 root 3 and 1 by 0 is not defined. So we can get sin cos tan. Now cot is the reciprocal of tan. Tan का जो भी चीज़ है उसका reciprocal निकालो. 0 by 1 का reciprocal will be 1 by 0 which is not defined. 1 by 2 का reciprocal is root 3, इसका 1 by root 3 and 1 by 0 का reciprocal will be 0 by 1 which is 0. So cot theta is the reciprocal of tan theta. Similarly, sec theta is the reciprocal of cos theta and cosec theta is the reciprocal of sin theta. Remember these things, and there are a couple of identities over here. I have not written all the identities, but two important hai wahi likha maine, sin square theta plus cos square theta equal to 1, ye sab 10th mein padha tha. So you have to remember this thing, and if you can, not mandatory, if you can, then remember these two things also. Question nahi puchenge, but in case agar pucha, then you will be able to answer these things. Sin 2 theta, cos 2 theta and tan 2 theta. Sin 2 theta is 2 sin theta cos theta. Cos 2 theta is cos 2 theta ke 3 formula, matlab basically wahi modification karta hai. Cos square theta minus sin square theta. Abhi main sin square theta ko yahan se likh deta na, 1 minus cos square theta. So from here I get 2 cos square theta minus 1. अगर मैं cos square theta को sin square theta में लिखता तो 1 minus 2 sin square theta. So these are the formula of cos 2 theta. And tan 2 theta क्या होगा? इन दोनों का divide कर दो. 2 tan theta upon 1 minus tan square theta. Sin 2 theta by cos 2 theta is equal to tan 2 theta. So you can remember this thing if you want to. And ये वाला जो पार्ट है, this is not at all mandatory. If you can, then only remember. Otherwise, leave it. And ये वाला पार्ट is important. Sign rule. कैसे याद करना है इसको? Sign A, this is sign A. By sign A के opposite में वाला length is A, small a, is equal to sign B. Sign B के opposite is B. Is equal to sine c, sine c ke opposite is small c. So the angle and the length of the side opposite to it, the ratio are equal. This is sine rule. Now let's see cosine wala. How to remember it? Let's find cos a. Cos a yahan pe, a ke adjacent side b square प्लस सी स्क्वायर, एडजेसेंट साइड का स्क्वायर लो माइनस ऑपोजिट साइड का स्क्वायर ए स्क्वायर डिवाइडेड बाय ट्वाइस ऑफ बी सी, एडजेसेंट साइड का मल्टीप्लिकेशन प्रोडक्ट. सिमिलरली कॉस बी, कॉस बी का एडजेसेंट साइड इज ए एंड सी विच इज ए स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस ऑपोजिट बी स्क्वायर डिवाइडेड बाय टू ए सी. सिमिलरली कॉस सी, सी यहाँ पे एडजेसेंट साइड सा ए एंड बी, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस ऑपोजिट इज सी स्क्वायर divided by 2ab. So this is cosine rule. That's it. Now coordinate geometry, distance formula. If I have x1 y1 and x2 y2, these are the two coordinates of any two points. So in order to find the distance between them, there's a direct formula, x2 minus x1 the whole square plus y2 minus y1 the whole square. x2 minus x1, y2 minus y1, uska square ka root is the distance. All right, now section formula. I have x1, y1, there is a line, and x2, y2, and there is a point P, which is divided in the ratio of m is to n, and we have to find the coordinate of this P. So in that case, let's take it as x, y, x1, y1, x2, y2 and xy.
So x will be what? M into opposite x2 plus n into opposite x1 divided by m plus n. Similarly, y, m into opposite y2, n opposite y1 divided by m plus n. And if this is a midpoint, तो क्या होगा? X will be m 1:1 के रेशियो में होगा. M का वैल्यू मतलब 1, n का वैल्यू 1. So basically this will be x1 plus x2 divided by 2, जो कि मैंने पहले किया था ये वाले चीज में. इसका अगर फाइंड करना, दिस इज x1, ये का क्या था मेरा सर्कम रेडियस था. x2 y2, ये वैल्यू क्या था मेरा 0.3 था एंड 4.0 था. सो दिस इज बेसिकली 4 प्लस 0 बाय 2 एंड 0 प्लस 3 बाय 2. ये सेक्शन फॉर्मूला है, दिस इज 2 बाय 3 बाय 2. यू कैन रिवाइंड दैट वीडियो एंड यू विल गेट इट, सर्कम रेडियस. ऑल राइट, सो मूविंग ऑन टू द इक्वेशन ऑफ लाइन. नॉट मच इम्पॉर्टेंट, नहीं पूछ सकता, बट स्टिल लेट्स सी इट. इफ दिस इज अ लाइन एंड वी हैव टू फाइंड द इक्वेशन ऑफ दिस लाइन, देन y इक्वल टू एम एक्स प्लस सी होता है. सी इज द y इंटरसेप्ट, दिस इज कॉल्ड सी, एंड m इज द स्लोप. स्लोप मतलब tan थीटा. दिस इज कॉल्ड स्लोप. एंड इफ वी हैव बीन गिवन द कोऑर्डिनेट्स, फॉर एग्जाम्पल ये x1 y1 एंड x2 y2, देन ऑल्सो वी कैन फाइंड द इक्वेशन ऑफ द लाइन. एंड द फॉर्मूला इज y minus, you can take any one, I will take y1 is equal to y2 minus y1 divided by x2 minus x1. This is the slope, m wala part, into x minus x1. y minus y1 is equal to y2 minus y1 divided by x2 minus x1 is equal into x minus x1. So this is the equation of line. Not much important with respect to the CMAT examination, but still see it. And ये वाला important part है. If you have been given the coordinates of three vertices and we have been asked the centroid of the triangle, then there is a direct formula, x1 plus x2 plus x3 by 3. This will be the x coordinate, and y वाला भी same होगा, summation of y divided by 3, y1 y2 y3 divided by 3. So this is the centroid, and this is the end of the geometry formula. Now modern maths में आते हैं. Permutation and combination. Permutation means arrangement. Basically, this is selection plus arrangement. And combination में बस selection होता है, no arrangement. इसलिए permutation में order matter करता है, क्योंकि हम लोग arrange कर रहे हैं, यहाँ पे order matter नहीं करेगा. And the formula of permutation is NPR. This is n factorial divided by n minus r factorial. And NCR का formula, n factorial divided by n minus r factorial into r factorial. All right, now let me give you some example how to use it. मैं direct permutation वाला ही word लेता हूँ. There is a word called permutation. And we have to arrange it in such a way that all the vowels are together. दो केस लेते हैं, vowels are together and over here vowels are not together, aren't together. तो पहले क्या क्या करना हमको, सारे consonant एक साइड लिखते हैं and सारे vowels एक साइड लिखते हैं. पर ओके फाइन, ओवर हियर वॉवल्स आर टुगेदर, सारे वॉवल्स एक साथ हैं. सो लेट्स अरेंज दिस इन 1 2 3 4 5 फाइव फैक्टोरियल वेज. एंड नाउ दिस थिंग्स आर पी आर एम टी टी एन एंड दिस वन एंटायर यूनिट. And this can be arranged in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 factorial ways. And यहाँ पे t दो बार common है तो divided by 2 factorial.
सो दिस इज द आंसर. पहले तो वॉवल्स को आपस में अरेंज करो एंड जो बचा कॉन्सोनेंट्स एंड वॉवल को एक यूनिट को लेके अरेंज करना पड़ेगा. पी आर एम टी टी एन एंड द एंटायर वॉवल यूनिट. एंड यहाँ पे टी कॉमन है तो दैट्स व्हाई 2 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय में आ गया. एंड इनकेस अगर यहाँ पे एक ए भी आता है इनकेस देन इन दैट केस यहाँ पे 6 फैक्टोरियल होता है डिवाइडेड बाय 2 फैक्टोरियल. यहाँ पे भी आपस में ए ए कॉमन है तो इसलिए 2 फैक्टोरियल से डिवाइड करना पड़ता. ऑल राइट. एंड इफ वॉवल्स आर नॉट टूगेदर इन दैट केस पहले तो पी आर एम टी टी एन इनको अरेंज किया मैंने. दिस कैन बी अरेंज इन 6 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाई 2 फैक्टोरियल वेज. 1, 2, 3, 4, 5, 6 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाई 2 फैक्टोरियल बिकॉज 2 टी आर कॉमन. एंड ओवर हियर आई गेट 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 गैप्स एंड वी हैव 5 वॉवल्स. देन वी कैन अरेंज इट इन 7P5 ways. This is the formula and this is the solution. Or if you don't want to remember 7P5, तो ऐसा सोचो E U A I O E को डालने के लिए कितना place है. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ways है. U को डालने के लिए 6 ways होगा. A के लिए 5, I के लिए 4 and O के लिए 3. So this is 6 factorial divided by 2 factorial. Into 7 into 6 into 5 into 4 into 3. अगर मैं ऊपर नीचे 2 से multiply divide करूँगा, so this will become 7 factorial by 2 factorial. So 6 factorial into 7 factorial divided by 2 factorial into 2 factorial. And this is basically what 7P5. So this is how permutation combination are done. And there is one more thing. Number of ways of selecting zero or more distinct things. To understand this, let me give you some example. Just a minute. There are 5 books of A, 5 different books of A, 3 different books of B, and 6 different books of C. And we have to find C. Number of ways in which any book can be selected. Total kitne different distinct books hai. 5 plus 3 plus 6 is 14. Total 14 distinct books are there. All right, we have to select any number of ways, which means 14C0 plus 14C1 plus 14C2 up till 14C14. So direct formula is like 2 raised to 14. And this is only possible when there are distinct things. And in case yahan pe pucha yahan pe to any book bola, in case yahan pe pucha tha at least one book. So in that case, we will not consider 14C0 wala part. Just a minute, I will erase this thing. Number of ways in which at least one book is selected. So in that case, 14C0 wala part nahi aata. 14C1, 14C2, 14 up till 14C14, ये वाला पार्ट नहीं आता. बट इसका फॉर्मूला नहीं है. वी हैव फॉर्मूला व्हेन वी हैव 14C0 ओवर हियर. तो 2 raised to 14 इज द दैट फॉर्मूला. उसको -1 कर देना. -1 इज दिस 14C0. इन दैट केस एटलीस्ट वन वाला पार्ट हो गया. ओनली पॉसिबल व्हेन देयर आर डिस्टिंक्ट मटेरियल, डिस्टिंक्ट आइटम. एंड व्हेन देयर आर आइडेंटिकल आइटम्स इन दैट केस. जस्ट अ मिनट, आई विल गिव अनदर क्वेश्चन फॉर दिस. Number of ways of selecting 5
फाइव मैंगोस, फाइव मैंगोस है, मतलब कुछ दिया नहीं है, डिस्टिंक्ट ही आइडेंटिकल है. सो इन दैट केस वी कैन द डिफॉल्ट थिंग इज आइडेंटिकल. तो बेसिकली सिक्स वेज वी कैन अज्यूम, वी कैन टेक जीरो मैंगो, वी कैन टेक वन और टू और थ्री और फोर और फाइव, सो टोटल सिक्स वेज. एंड अगर यहाँ पे बोलते हैं एटलीस्ट वन मैंगो, तो इन दैट केस सिक्स माइनस वन विल बी फाइव वेज. नाउ लेट मी गिव एन क्वेश्चन, गिव अ क्वेश्चन इन विच बोथ दिस थिंग्स आर प्रेजेंट. देयर आर फाइव डिफरेंट रोज एंड सिक्स आइडेंटिकल लिलीज. Number of ways of selecting any flower, any number of flower. This is first question. Second question will be at least one flower. Third, at least one rose. Fourth, at least one lily. तो ये वाला डायरेक्ट क्वेश्चन है, फाइव डिफरेंट रोज है विच मीन्स टू रेज टू फाइव एंड सिक्स आइडेंटिकल लिलीज है विच मीन्स सिक्स प्लस वन इज सेवन, 32 इंटू सेवन विल बी द आंसर. वैल्यू निकालना, आई एम नॉट गोइंग इट. एटलीस्ट वन फ्लावर, तो इन दैट केस टू रेज टू फाइव इंटू सेवन माइनस वन, क्योंकि एटलीस्ट वन फ्लावर बोला है. इन दैट केस जीरो वाला केस कंसिडर नहीं होगा. नाउ एटलीस्ट वन रोज, तो इन दैट केस टू रेज टू फाइव माइनस वन इंटू सेवन. एंड एटलीस्ट वन लिली, टू रेज टू फाइव इंटू सिक्स. वी कैन टेक एनी नंबर ऑफ रोजेस बट एटलीस्ट वन लिली शुड बी देयर. इन ओवर हियर वी कैन टेक एनी नंबर ऑफ लिलीज, सो सेवन, एम प्लस वन ऑफ द सेवन. एंड ओवर हियर टू रेज टू फाइव माइनस वन, एटलीस्ट वन रोज, एटलीस्ट वन फ्लावर, मतलब टोटल टू रेज टू फाइव इंटू सेवन माइनस वन. जीरो वाला केस कंसिडर ही नहीं करेंगे, इन विच वी आर टेकिंग नो फ्लावर. एंड दिस इज द इजिएस्ट वन. सो दिस इज ऑल अबाउट परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन, इतना ही पूछेंगे. आई डोंट थिंक इतना डेप्थ में जाने वाला है. एंड लास्टली प्रोबेबिलिटी है, और स्टैटिस्टिक्स भी आ गए. प्रोबेबिलिटी क्या होता है? Probability of any event is equal to DAVA formula, number of favorable outcomes divided by total number of outcomes. Let me take an example. I'm rolling a dice. Probability of getting a 6 is equal to 1 by 6. Probability of getting an even number. Even number ke onse onse dice mein 2, 4, 6. So 3 by 6, which is equal to 1 by 2. And probability of not getting a 6, not getting a 6 is 1 minus 1 by 6, which is equal to 5 by 6. So these two things are done. Now odds in favor, odds in against. Again, rolling a dice. Odds in favor of getting six. Total kitne numbers are 1, 2, 3, 4, 5, and 6. I want 6, so one way, and the remaining part is 5. 1 by 5 is the answer of this odds in favor. And odds in against kya hoga? Against getting 6, getting a 6, this will be opposite of this 5 by 1. Opposite of the reciprocal. Alright, so these two things are done. Probability mein ek nahi hai. Moving on. Multiple cases de sakte probability mein, like we have been given 2 dices and getting a sum of 12. No, not 12, getting a sum of 10, 10 or more. तो पहले 10 का देखेंगे, 11 का देखेंगे, 12 का देखेंगे. 10 के लिए क्या क्या हो सकता है? 6, 4, 4, 6, 5, 5. 11 के लिए 6, 5 and 5, 6. 12 के लिए 6, 6. These are 3 ways, total 36 ways होता है. 6 into 6 is 36. फर्स्ट डाइस में 6 वेज है, सेकंड डाइस में 6 वेज है, तो 6 इंटू 6 इज 36. सो दिस इज, लेट मी कीप इट एज 36 ऑनली.
let's not simplify it. Yahan pe 2 by 36, yahan pe 1 by 36. So 3 plus 2 plus 1, which is equal to 6 by 36, total is 1 by 6. This is the answer of getting more than 10. तो ऐसे मिक्स करके पूछ सकते हैं क्वेश्चंस. बेसिक स्ट्रक्चर विल बी दिस ओनली. मूविंग ऑन टू द स्टैटिस्टिक्स, द लास्ट पार्ट ऑफ दिस एंटायर क्वांट रिवीजन. लेट मी गिव यू एन एग्जांपल. क्या लूं? 6, 5, 8, 4, 11, 15, 15 plus 8 is 21, 15 plus 8 is 23. हाँ, लेट टू. So these are the five numbers. Mean will be what? 6 plus 5 plus 8 plus 4 plus 2 divided by 5. Basically, ये average में निकालो मैं. This is 5. Average is 5. Now median. In order to find a median, we have to arrange this series in at least in ascending order or descending order. 2, 4, 5, 6, 8. So this is the ascending order, and then we will find the middlemost term over here. Answer will be 5. And if there was 2, 4, 5, 6, 8, and 25, let me take it as 10. So in that case, the median will be what over here? 5 plus 6 divided by 2, which is 5.5. यहाँ पे तीन part है, यहाँ पे तीन numbers है. So median will be 5.5 and mean will be 2 plus 4 plus 5 plus 6 plus 8 plus 10 divided by 6. You can find it out. And mode is the maximum number of frequency of any term. Mean is 5. Mode to sabse easy hai. 2 2 2 3 5 6 6 4 4 1. So the mode of this series is 2, because 2 occurs maximum number of time. अभी वेरिएंस सीखते हैं. वेरिएंस क्या होता है? वेरिएंस का फॉर्मूला है समेशन ऑफ एक्स आई माइनस एक्स द होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय एन. अब एक्स आई एंड एक्स बार क्या होता है? एक्स बार इज मीन, दिस इज मीन एंड दिस इज द इंडिविजुअल नंबर्स. सिक्स माइनस फाइव इन दिस एग्जाम्पल आई एम डूइंग. सिक्स माइनस फाइव द होल स्क्वायर प्लस 5 minus 5 the whole square plus 8 minus 5 the whole square plus 4 minus 5 the whole square plus 2 minus 5 the whole square divided by 5, total number of terms. So this is how we can calculate variance. Just calculate it. 6 minus 5 is 1, 1 ka square is 1, 5 minus 5 0, 8 minus 5 3, 3 ka square is 9, 4 minus 5 1, 2 minus 5 minus 3, minus 3 ka square 9 divided by 5, 20 by 5, which is equal to 4. So the variance is 4. Abhi agar standard deviation pucha, standard deviation, this is basically under root of variance. So under root of 4 will be 2. This is the standard deviation. All right. So this is the end of this video. I tried to cover all the important formulae, and hopefully you have learned something that will be helpful for you. And thank you for watching this video, and I wish you a very good luck for this, the CMAT examination. And don't forget to share and like this video if you have learned something from it. Thank you again. Bye.